फ्रेंड्स, हमारे चैनल ई फूड रेसिपी में आपका स्वागत है। दोस्तों, हम आपके लिए लाते हैं रोज़ नए वीडियोस। तो हमारे वीडियोस को देखने के लिए हमारे चैनल को फटाफट सब्सक्राइब करिए और अगर हमारा वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करिए, शेयर करिए, कमेंट करिए। तो आज हम आपके लिए लाए हैं जिंजर का कफ सिरप। तो जैसा कि आप जान रहे हैं कि सर्दियां चालू हो गई हैं और खांसी जुकाम तो बच्चों को लगा ही रहता है, बड़ों को। तो आज हम बना रहे हैं यहाँ अदरक का सिरप घर पे बहुत आसानी से, जो आप बना सकते हैं। तो आप जैसा कि वीडियो में देख रहे हैं, पहले हमें अदरक को छील लेना है, फिर छील कर हमें इस तरीके से ग्राइंडर में पीस लेना है, जैसा कि आप देख पा रहे हैं। और ग्राइंडर में पीसने के बाद हमें क्या करना है, एक साफ़ कॉटन का कपड़ा लेना है और साफ़ कॉटन के कपड़े पर इसको निकाल कर इसका जो हमें जूस है, जो रस निकलेगा, हमें इसके रस को अच्छे से छान लेना है। इसमें से जूस निकलता है तो हमें अदरक के जूस को अच्छी तरीके से छान लेना है कपड़े से, जैसा कि आप वीडियो में देख पा रहे हैं। तो आपको इस तरीके से छानना है। तो पूरा जूस हमें क्या करना है, पूरा अदरक का जूस हमें इस कपड़े से छान कर निकाल लेना है इस तरीके से। और जैसा कि आप देख पा रहे हैं, ये घर पे बना हुआ कफ सिरप है अदरक का। चाहे बच्चे हो चाहे बड़े, आप उनको ये पिला सकते हैं। अगर खांसी आ रही है तो खांसी की शिकायत तो ज़्यादातर होती है, कफ की, खांसी की, बच्चों को भी और बड़ों को भी। तो आप इसको पिला सकते हैं और इससे 100% आराम मिलेगा बच्चों को। तो अब हम जूस को निकालने के बाद अदरक का जूस निकालने के बाद हमें क्या करना है, एक छोटा सा पैन लेना है। पैन को गैस पर मीडियम फ्लेम पर गरम करना है, जिस तरीके से आप वीडियो में देख पा रहे हैं, बिल्कुल सेम टू सेम वैसा ही प्रोसेस आपको करते जाना है और बड़ी आसानी से आपका कफ सिरप तैयार हो जाएगा। तो जैसा कि आप देख पा रहे हैं, हमें क्या करना है, अदरक के जूस को अपने पैन में डाल देना है और ये बड़ी आसानी से बन जाता है। इसके लिए हमें ज़्यादा सामान की आवश्यकता नहीं पड़ती है और ये बहुत हेल्दी भी है और इसमें कोई मिलावट नहीं है, घर का सामान है। आप इसको बहुत आसानी से बना सकते हैं। तो जैसे अदरक ज़्यादा कड़वी होती है तो इसमें हमें हल्का सा पानी डाल देना है, लगभग 1 कप। और फिर हमें क्या करना है, उसको उतार कर, जब बॉयल हो जाए हमारा अदरक, तो हमें उतार कर उसमें क्या करना है, हमें हनी मिला देना है। आप जैसा कि देख पा रहे हैं, हमने डाबर हनी का यूज किया हुआ है। डाबर हनी बहुत अच्छी होती है। तो यहाँ हमें क्या करना है कि इसमें हमें डाबर हनी डाल देना है, लगभग आधा कप डाबर हनी डाल देना है। तो एक छोटा बाउल हमारा लगभग 250 मिली अदरक का जूस था और आधा कप हमने पानी डाला था, लगभग 30 ml। और हमने आधा कप हमने डाल दिया इसमें, लगभग 60 ml हमने डाल दिया है हनी। और इसमें हमें हल्का सा 1 बूंद हमें ऑरेंज कलर डाल देना है। थोड़ा कलर रहता है तो बच्चे भी इसको अच्छे से, बच्चों को कलर बहुत पसंद होता है। तो आपका मन करे तो आप डाल सकते हैं, नहीं तो कोई ज़रूरी नहीं है। तो इसमें कलर डाल देंगे तो थोड़ा बच्चों को पिलाने में आसानी होती है। बच्चे कलरफुल चीज़ें ज़्यादा पसंद करते हैं और उसको आसानी से पी लेते हैं। तो आप चाहें तो डालिए, या आपकी इच्छा हो और ना इच्छा हो तो आप ना भी डालिए तो भी चलेगा। तो जैसा कि आप देख पा रहे हैं, हमें बॉयल करने के बाद हमें इसको अच्छे से छान लेना है। तो अगर आपके जो अदरक के थोड़े बहुत टुकड़े भी रहे होंगे तो आप अच्छे से निकल जाएंगे। और इसको छानने के बाद हमें हल्का सा ठंडा करके एक बोतल में भर कर रख लेंगे। तो आप जब भी खांसी है आप इसको पिला देंगे बच्चों को या बड़ों को, तो तुरंत आराम मिलेगा। तो आप इसको बनाइए फटाफट। और अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आए तो लाइक करिए, शेयर करिए, कमेंट करिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए। थैंक यू, धन्यवाद।